एक बहुत ही खूबसूरत और सरसब्ज जंगल में बनी नाम का एक शरारती लेकिन रहम दिल खरगोश रहता था। बनी को नए दोस्त बनाना बहुत पसंद था, लेकिन वो थोड़ा शर्मीला भी था। एक सुनहरी सुबह जब सूरज की किरणें दरख्तों के दरमियान से छिनकर जमीन पर आ रही थीं, बनी एक चमकदार फूल के पास रुका। अचानक उसे किसी के गुनगुनाने की आवाज आई। उसने ऊपर देखा तो सामने शाख पर एक छोटी सी खूबसूरत नीली चिड़िया बैठी उसे देखकर मुस्कुरा रही थी। पहली मुलाकात। नीली चिड़िया का नाम पेपर था। पेपर ने अपनी मधुर आवाज में चहचहाते हुए कहा, हेलो बनी, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? बनी की आंखें खुशी से चमक उठी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि इतनी प्यारी चिड़िया उसे खुद दोस्ती की दावत देगी। बनी ने अपनी बड़ी बड़ी आंखों से पेपर को देखा और एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, क्यों नहीं, मैं तो कब से तुम्हारे जैसे किसी सच्चे दोस्त का इंतजार कर रहा था। सबक आमोज पहलू। उस दिन के बाद से वो दोनों बेहतरीन दोस्त बन गए। बनी जमीन पर दौड़ता और पेपर आसमान में उड़ती। वो दोनों मिलकर पूरे जंगल में खुशियां बिखेरते। सच्ची दोस्ती शक्ल और सूरत या कदो कामत नहीं देखती, बल्कि दिलों के मिलाप का नाम है।